लॉन्ग गन मेरे पास एक बंदा तो पूरा पूरा दिख रहा है मैं बट मतलब लॉन्ग गन नहीं लेवल 1 के नहीं है सिर्फ के भेज First blood. ध्यान से उधर ही गया उधर ही गया ऊपर बंदा है ऊपर अरे मारो मत यार मर रहा हूँ ऊपर बंदा ऊपर जा 2 डाउन है जाओ ऊपर वो जोन में जोन में ही मर जाएगा खुशियाँ देती है ध्यान से वो लोग फिल्म बना रहे होता है First blood. नहीं मामू अरे मेरे को नहीं मैं तुम्हें क्या भेज रहा हूँ पीछे तुम्हारे पीछे हाँ छत के ऊपर जाओ अरे क्या कर रही है ओए मामू Double kill. First blood.
ग्लोबल नहीं है भाई पूरी में। लग गया क्या नहीं मारा। Enemy down. रुको भतीजा तेरे को लिखने दो कुछ है साला एक बार ग्लोबल नहीं रखता है। कंटेनर कंटेनर लोग यार क्या कर रहे थे लोग उड़ने के लिए गए एनिमे हाँ अरे तुम लोग पहले मर जाए तो टप्पर में ड्रॉप उठने चले जाते हो। बंदा आ गया इधर बंदा आ गया। ये काम करता भूल गई टैंक हम बंदूक तोड़ा टैंक आज लोग टैंक से बोली तो के बाद हमारा चेक करेगा तुरंत ही। अरे यार से छुपा हुआ था क्या ये? अरे यार सर अरे एक अंदर है तरुण भाई, एक अंदर है यार, बहुत से इसको निकल। देखो एक था यार, कहाँ उतर गए? अरे मेरे हेल्थ तो पहले देखो अंदर अंदर कर रही हो यार। तरुण भाई ऊपर है ना, उसको खत्म कर देना। देखो एक सामने। अरे यार ये कहाँ का है तुम्हारा? हाउ आर यू हेलो कोई किधर से मारा लल्ला आ गए हम किधर से मारा मेरे को ने मारी थे पूरा Double kill. हाँ यार क्या ही बताएं। आ गया मेरा शेर कौन इनकर गेम प्ले देखो। कितना बनेगा। कहाँ यार तुम लोग यार, क्या बताएं सेठ यार। तुम बता देते अगर मुझे लड़की तो खा जाएंगे हमारी चाहिए दो संख्या मनोहर का है तो क्या पाकर कट रहा लेकिन आई ना सतर्क हो गया। क्या तार मार आवाज क्या हट लिया कि ना हाथ First blood. हाथ ले क्या यार देख मेरे पास एक बंदा तो पूरा पूरा दिख रहा है मैं बट मतलब लॉन्ग गन नहीं है मेरे पास। अरे वो देखो अरे वो दूर है पूरा दूर में है बंदा। शेर आया Double kill. अरे लाइक मार भाई लाइक मार। तेरी
सामने देख के रहना, पीछे से आ रहे हैं सब। तरुण भाई उधर ही होंगे। उधर ही। First blood. एक इधर से उड़ रहा है, इधर से उड़ रहा है, पूरा डैमेज है ना, पूरा डैमेज है। इधर से उड़ रहा है। अरे अरे पूरा गया उसको। और एक राइट साइड, राइट साइड हाँ। गया, वो भी गया। बाल करके चलना जेठ भैया या दानिश भैया, और समझ राइट और बंदा। राइट टास्क कम छोड़ो भैया।